नमस्कार दोस्तों, मैं विश्वास करके आप सभी को स्वागत करता हूँ इस चैनल में। तो आज का हमारा टॉपिक है डेफिशिएंसी ऑफ लंग्स। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सभी को रिक्वेस्ट करता हूँ चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो लाइक एंड शेयर भी कर दें। डेफिशिएंसी ऑफ लंग्स यानी लंग्स का कमजोर पड़ना। तो लंग्स कमजोर पड़ते ही सबसे कॉमन प्रॉब्लम है ब्रीदिंग में प्रॉब्लम आना। तो आज हम आपको बताएंगे एक्यूप्रेशर पॉइंट जिससे डेफिशिएंसी ऑफ लंग्स को ठीक किया जा सकता है। तो ये पॉइंट आते हैं हमारे हैंड की बैक साइड में। तो मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ वो पॉइंट का नाम है UV13 जो आता है हमारे हैंड के बैक साइड में। राइट, ये इंडेक्स फिंगर और थंब को इसे क्लोज करेंगे तो ये जो उभरा हुआ हिस्सा है इसके बीचों बीच आता है वो पॉइंट UV13। ठीक है, जैसे ही थंब को क्लोज करेंगे तो उभरा हुआ हिस्सा के मिडल में आता है UV13। सेम लेफ्ट हैंड में भी इस पॉइंट को आप ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ट्रीटमेंट मत कीजिएगा। पॉइंट को ट्रीटमेंट करने के लिए हमको चाहिए एक इस तरह की जिम्मी, इसे बोलता है जिम्मी, और हमको चाहिए बियोल मैग्नेट जो एक तरफ से येलो और दूसरी तरफ से वाइट होता है, और चाहिए हमको डॉक्टर टेप या सर्जरी टेप भी बोलता है उसको। तो अगर आपके पास ये इस तरह की जिम्मी और बियोल मैग्नेट नहीं है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसको परचेज करने का लिंक देता हूँ, वहाँ से आप परचेज भी कर सकते हो। वहाँ से आप पूरी एक्यूप्रेशर किट परचेज कर सकते हो। जिम्मी, बियोल मैग्नेट, डॉक्टर टेप, स्टार मैग्नेट, चक्र मैग्नेट और एक्यूप्रेशर रिंग भी। तो ट्रीटमेंट के लिए हमको इस पॉइंट को स्टिमुलेट करना पड़ेगा। तो स्टिमुलेट करने के लिए इसको प्रेस एंड रिलीज, प्रेस एंड रिलीज, प्रेस एंड रिलीज 4 से 5 टाइम्स करिए, और दूसरे हाथ में भी सेम प्रेस एंड रिलीज 4 से 5 टाइम्स। देखिए, प्रेस एंड रिलीज, प्रेस एंड रिलीज, प्रेस एंड रिलीज। उसके बाद हम इसमें लगाएंगे बियोल मैग्नेट। बियोल मैग्नेट का येलो साइड आपका स्किन पे टच होना चाहिए। तो व्हाइट साइड को टेप पे लगाएंगे और येलो साइड को स्किन पे टच करके लगाएंगे। देखिए, लगाने के बाद व्हाइट साइड विजिबल होना चाहिए। तो ये शाम को, रात को सोने के पहले लगाइए और सुबह उठकर उतार दीजिएगा। आप लोग दार्जिलिंग और कालिम्पोंग डिस्ट्रिक्ट में रहने वाले हो तो हमने आपके लिए होम ट्रीटमेंट सर्विसेज ओपन किया है, जिसमें हम आपको FDT, ऑरिकुलर थेरेपी, एक्यूप्रेशर थेरेपी एंड आयुर्वेदा मेडिसिन से ट्रीटमेंट देंगे। अगर आपको ट्रीटमेंट चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट नंबर और लिस्ट दिया है, उसको देखिए और प्लीज कॉन्टैक्ट कीजिए। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।